सबसे पहले इस रील को देखें, उसके बाद इसके बेस्ट फनी कमेंट पढ़ते, बहुत ही मजा आएगा। तो चलो शुरू करते हैं। सोचो अगर मैं अचानक से आपके घर आ गई तो आपका क्या रिएक्शन होगा? कमेंट बॉक्स में इमोजी जरूर भेजें। हम सोचेंगे घास काटने वाले मजदूर आ गए हमारे घर। वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। मैं मुठ मारना छोड़ता हूँ। मगर क्यों? जा पूछ क्या? आपका आदर सत्कार होगा। जलवा है हमारा। इतनी खुशी। तुम कौन? किसे लगाया फोन? सबसे पहले तो मेरा खड़ा होगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो।